यस गाइज, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल महेश नागा @कुमार। मैं आज एक ऐसी दवाई लेकर आया हूँ जो एक रामबाण होती है खांसी के लिए, और हर घरों में रखी जाने वाली ये वह होती है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। किसी भी उम्र के बच्चे को, किसी भी उम्र के व्यक्तियों को दी जाने वाली ये दवा बहुत असरकारक है, और हर परिवार को, हर घरों में रखी जाने वाली एक साधारण औषधि, इसका करामात बहुत असरकारक होता है। ये गले में खराश, कफ, श्वसन क्रिया में तकलीफ, फेफड़ों की सफाई के लिए बहुत ही लाभदायक एवं असरकारक औषधि है, और ये पूर्ण रूप से आयुर्वेदिक है, और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इसकी सुबह शाम या दिन में 3 टाइम चिकित्सकीय परामर्श के अनुसार 10-10 ml ले सकते हैं, और इसका असर लेते ही तुरंत अपना प्रभाव दिखाने लग जाती है। और ये तुलसी से युक्त ये एक हर्बल मेडिसिन है। इसमें 10 औषधीय पादप अर्थात हर्बल पादपों का समावेश है। यह 100 ml की शीशी में बहुत ही मीठा सिरप है, और छोटे बच्चे भी इसको आसानी से ले सकते हैं। सो गाइस, देखते रहिए मेरा चैनल किसी नए कंटेंट के साथ। थैंक्स यू।